पापा एक कमेंट आया है, वो एक बंदा कह रहा है कि उसे अपने बच्चे के लिए पीसी बिल्ड कराना है, पूरा का पूरा सेटअप होना चाहिए स्टडी टाइप के लिए। मतलब बजट वगैरह बताए? बजट 25 से वही 20-25 के आसपास में। मतलब अगर वो पीसी लेना चाह रहा है, अपने बच्चों को देना चाह रहा है, तो 20-25 हज़ार में कंप्लीट पीसी चाहिए होगा, उसका कंप्लीट कंप्यूटर चाहिए होगा। हाँ ठीक है ना। अब उसके लिए मतलब सिर्फ सीपीयू की बात नहीं हो रही है ना, पूरा कंप्लीट पीसी चाह रहा है। हाँ, वो मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस ये सब भी मिला के। क्वेश्चन अच्छा भी है। बाकी ऑडियंस भी सोच रही होगी कि मतलब अगर कोई पीसी लेना चाहता है या फिर कोई ऑफिशियल वर्क करना चाह रहा है, उसका भी रिक्वायरमेंट हो सकता है। ऑनलाइन क्लासेस करना चाहता है या फिर एमएस ऑफिस से रिलेटेड ऑफिशियल वर्क है, मार्केट में दुकान वगैरह है, फॉर्म वगैरह फिलअप करना चाहता है और डिजिटल स्टूडियो ओपन करना चाहता है, इस तरह के जितने सारे काम हैं वो सारे काम हो सके, ऐसा कोई कंप्लीट कंप्यूटर मिले आज के रेट में। जब महंगाई का टाइम चल रहा है, सारी चीजें बहुत महंगी हो रखी हैं, तो क्या हो सकता है अपनी ऑडियंस के लिए भी बता देते हैं, है ना। तो इसके अंदर ये रखते हैं कि जैसे अगर आज 2026 चल रहा है तो लीगली विंडोज 11 चल सके, ठीक है, उसके लिए कम से कम 8 जनरेशन प्रोसेसर चाहिए होगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग i5 का 8 जनरेशन लेते हैं तो प्रोसेसर ही तुम्हारा पड़ जाएगा 6-7 हज़ार रुपए के बीच में का, क्योंकि महंगा इसीलिए है, लीगली विंडोज 11 के लिए मतलब कि एलिजिबल है, ठीक है, इसीलिए। तो हम इसको छोड़ करके i3 का 8 जनरेशन लेते हैं, तो i3 का 8 जनरेशन करीब 2000 रुपए के आसपास मतलब एक प्रोसेसर मिल जाएगा। इसको मदरबोर्ड की बात करें जिसके ऊपर डायरेक्टली M.2 NVMe लग जाए, तो इसके लिए हम H110, ठीक है। अगर मदरबोर्ड देखें तो देखो अभी ये भी महंगा हो गया है। पहले ये 3200-3300 रुपए में मिल जाता था, अभी क्या हो रहा है कि ये 4500 रुपए तक का हो रहा है, ठीक है। तो 4500 का ये हो गया। इसके बाद रैम जो हम लोग लगाते हैं, चूंकि बजट उसका कम है, तो 8 GB का एक स्टिक लगा, उसका काम हो जाएगा, क्योंकि हैवी वर्क नहीं है। जब हम वीडियो एडिटिंग्स वगैरह करते हैं या फिर इस तरह का हैवी वर्क करते हैं तो 16 GB बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस करना है, थोड़ा ऑनलाइन वगैरह काम करना है, तो इसके लिए 8 GB ठीक है। आगे चल करके काम रुकता है या मल्टीटास्किंग करता है तो एक 8 GB और लगा लेगा, तो एक अच्छा पीसी बन करके रेडी हो जाएगा। तो 8 GB का अगर लेते हैं तो इस समय 4500 रुपए का कम से कम मिलेगा। वैसे कई सारा हम लिंक दे रहे हैं, जो सस्ता मिले उसी को खरीद लिया जा सकता है। तो करीब 4500 मान करके चलते हैं। उसके बाद SSD लगाएंगे, कम से कम 256 GB या 250 जरूरी है। 250 GB WD का ग्रीन अगर हम लोग लेते हैं तो 6000 से ऊपर जा रही है, बहुत महंगा हो रहा है। तो उसके जगह पर अगर हम देखें 256 GB, तो हाँ, यहाँ पर 256 GB करीब 4200-4500 कंसिस्टेंट जेब्रोनिक्स वगैरह का पड़ रहा है, तो 4500 मान करके चलते हैं। 256 GB, इससे नीचे ठीक नहीं है। पावर सप्लाई की बात करते हैं। पावर सप्लाई अगर इसमें अच्छा लगाते हैं तो एंटी स्पोर्ट कैंट वैल्यू सीरीज अगर लेते हैं तो करीब 1700-1800 रुपए का 450 वाट का पड़ेगा। ठीक चलता है, कोई दिक्कत नहीं पीसी के लिए। लेकिन फिर भी अगर चाहता है कोई पूरा दिन रात चलाना है, दिन भर चलाना है, 12-15 घंटे चलाना है, तो पावर सप्लाई में थोड़ा सा इन्वेस्ट कर लेगा। वो 80+ ब्राउंज ले लेगा, करीब 3000 रुपए का 450 वाट की पावर सप्लाई पड़ेगी 80+ ब्राउंज में, जो कि बहुत ज्यादा इसको स्टेबल चलाएगा। पावर सप्लाई होगी 450 वाट की, 1000 रुपए मान करके चलते हैं। उसके बाद कैबिनेट मान ले, चूंकि बजट कम है, ठीक है, तो बहुत फैंशनेबल कैबिनेट की बात नहीं करेंगे। 1000-1500 रुपए का कैबिनेट मतलब ठीक ठाक मिल जाता है। ये पूरा कंप्लीट ओवरऑल CPU तैयार हो जाएगा। अगर हम इसको टोटल देखें करीब 18,000 रुपए के आसपास आ रहा है। लेकिन सिर्फ CPU की बात नहीं हो रही है, उसे चाहिए कंप्लीट पीसी। UPS जोड़ लेते हैं 2000 रुपए के आसपास, 20,000 हो गया। 22 इंच के आसपास का मॉनिटर जोड़ लेते हैं। 22 इंच 24 इंच जो भी मर्जी हो, बजट उनका क्या मांग रहा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो 3-3,500 में मिल जाएगा। 23-23,500 रुपए हो गया। 400 से 500 रुपए में कीबोर्ड माउस कॉम्बो मिल जाता है। तो कहने का मतलब 25,000 के अंदर अंदर ये पूरा कंप्लीट वो पीसी बन करके रेडी होगा, ठीक है, जिसपे ऑनलाइन क्लासेस कर सकता है, कोई शॉप खोलना है खोल सकता है। कितना काम करेगा ये तुम लोग टेस्ट करके दिखा दो इसी वीडियो में। तो दोस्तों रिजल्ट आप लोग देख करके जाना कि इसका कैसा रिजल्ट निकल करके आ रहा है, उसके हिसाब से आप डिसीजन लेना। अगर आपके काम का है तो जरूर ये पीसी खरीद सकते हो। देखो यार, ये वाला जो पीसी है पूरा डेडिकेटेड ऑनलाइन के लिए होने वाला है, मतलब ऑनलाइन क्लासेस वगैरह। तो सबसे पहले चलते हैं हम ऑनलाइन पे, फिर एक एक करके सारी चीजें ओपन करेंगे। लास्ट में गेमिंग भी टेस्ट होगी, छोड़ने नहीं वाले इस पीसी को बिल्कुल भी। तो सबसे पहले चलते हैं ऑनलाइन में, सारे टैब्स खोल देंगे जितने भी हो सकते हैं। ये तो ऐसा करते हैं, इन सारी चीजों को रोकते हुए जब तक ये सारे टैब लोड्स हो रहे हैं प्रॉपर तरीके से, हम क्या करेंगे कि इसी के साथ में हम चालू कर देंगे कि अपना फोटोशॉप। अब देखते हैं फोटोशॉप क्या परफॉर्म करता है। यार फोटोशॉप में टाइम तो बड़ा लग रहा है, देख सकते हो, और लेकिन फाइनली ओपन हो चुका है। अब देखते हैं कि फोटोशॉप ऑन होने के बाद हमारा परफॉर्म क्या करता है, क्योंकि ऑन तो कर ही लेगा, थोड़ी देर लगे, 1 घंटा लगे, आधा घंटा लगे, जितना भी टाइम लगे ऑन तो हो जाएगा, बट परफॉर्मेंस मेन चीज आती है। सबसे पहले हम चालू कर लेते हैं अपना कैमरा रॉ फिल्टर, क्योंकि वही फोटोशॉप की सबसे ज्यादा मेन चीज होती है। मतलब सबसे ज्यादा मेन चीज तो नहीं, लेकिन हाँ फिर भी एक अच्छी खासी मेन चीज तो होती ही है। बेसिक कलर्स करेक्शन करते हैं थोड़े बहुत, आप ओके करते हैं। थोड़ी सी हमारे फोटोज को एक रीटच मिल चुका है, और यहाँ पे सेविंग जो टाइम है ना इस कैमरा रॉ फिल्टर की फोटोज में चेंज करने के बाद उसमें थोड़ा सा टाइम लग जा रहा है, जो कि आप लोग देख भी सकते हो। और यहाँ पे फाइनल जो हमारी फोटो थी वो रीटच हो चुकी है। फिर यहाँ पर बर्थडे, यहाँ पे सारी चीजें मूव करने के लिए हमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है, उतनी ज्यादा कोई भी चीजें क्विक नहीं हो रही है।
और क्या ही बोले इसके बारे में। फोटोशॉप उतना ज्यादा वेल तो नहीं चल रहा। और देखो यार, हमने ऑनलाइन टेस्ट किया, ऑनलाइन में अच्छी खासी पावर थी क्योंकि हमने बहुत सारे टैब्स खोल दिए थे। उन्हीं के साथ साथ जब हमने फोटोशॉप चालू किया तो फोटोशॉप बहुत ज्यादा लैग किया है। और मेरे को ये दोनों चीजें टेस्ट करने के बाद ये तो पता चल गया कि प्रीमियर प्रो तो बिल्कुल भी नहीं चलने वाला। एक बार चलते हैं कोरल की फाइल चालू कर लेते हैं, देखते हैं कि क्या वो सही से परफॉर्म करता है कि नहीं ऑनलाइन को ऑन रखते हुए। तो जहाँ तक कि हमने फोटोशॉप चेक किया था, फोटोशॉप हमारा बहुत ज्यादा लैग करने लगा था ऑनलाइन के साथ में। अब यहाँ पर ऑनलाइन हमारा चालू ही है, उसी के साथ में हमने कोरल ड्रॉ चला दिया। एक बार चेक करते हैं कि क्या हमारा कोरल ड्रॉ भी लैग करता है या फिर नहीं करता। तो यहाँ पर दोनों चीजें, ये बहुत ज्यादा हैवी फाइल नहीं है बट फिर भी इसको हैवी कह सकते हैं एक तरीके से देखा जाए तो। यहाँ से इसको सारी चीजों को अनलिंक करते हैं, अनग्रुप करते हैं, जो भी चीजें हैं, एडविशन ओपन, सारी चीजें। देखो यार, मेरे को लगा ही था क्योंकि जो हमारा कोरल ड्रॉ है वो उतना ज्यादा हैवी नहीं है, मतलब हैवी है लेकिन उतना ज्यादा नहीं है, ये तो आराम से हैंडल करना ही था। लेकिन अब बात आती है हमारा प्रीमियर प्रो की, तो मैं प्रीमियर प्रो के लिए फर्स्ट श्योर हूँ कि हमारा वो जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत ज्यादा लैग करने वाला है। बट फिर भी एक बार चेक करना तो बनता ही है। उसमें रेंडरिंग तो हम करने नहीं वाले, बट चालू करके जस्ट टाइमलाइन को चेक करने वाले हैं क्योंकि हमारे पास जो फाइल है वो बहुत ज्यादा हैवी पड़ी हुई है। और वैसे भी हम इसमें ऑनलाइन चालू नहीं रखने वाले, ऑनलाइन को क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर फाइनली हमारा प्रीमियर प्रो भी चालू हो चुका है। और हाँ, मैं पहले ही बता दूं, जो भी मैं फाइल चेक करवाने वाला हूँ ये बहुत ही ज्यादा हैवी एडिटेड फाइल है। जो हमारा चैनल है पीसी टेक टॉक, ये उसी की एक एडिटेड फाइल है पूरी पूरी। बहुत ज्यादा लैग साथ तो चल ही रहा है, जो कि आप लोग सामने स्क्रीन पर देख भी सकते। बहुत ज्यादा एक मतलब वेट करना पड़ जा रहा है जैसे हम एक लेयर को मूव कर रहे हैं, तो कि एक्सपेक्टेड ही था, मैंने पहले बताया था। तो ऐसा करते हैं प्रीमियर प्रो में हम अपना ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा सीधा इसको क्लोज करते हैं और चलते हैं लास्ट अपने गेमिंग की तरफ में। एक बार उसको भी चेक कर लेते हैं कि हमारी गेमिंग इसमें चल पाती है या फिर नहीं चल पाती है। और चल भी पाती है तो कौन सी गेम हमारी हैंडल कर सकता है। तो यहाँ पर हमारी काउंटर स्ट्राइक 2 चालू हो तो चुकी है, लेकिन चालू होने में इसने बहुत ज्यादा ही टाइम लगाया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन चालू होने के बाद मैंने बहुत ज्यादा मैचेस में जाने की कोशिश करी है। मैचेस में जाता है, जैसे मैं कीबोर्ड माउस को हाथ लगाता हूँ ये तुरंत बैक आ जाता है, डिस्कनेक्टेड दिखा देता है। बहुत बार ये चीज हो चुकी है, लगभग 5 से 6 बार। और मैं इस गेम से तो बिल्कुल हार चुका हूँ। और अभी जस्ट मैं लॉबी में खड़ा हूँ, तो लॉबी में मेनली तो एफपीएस थोड़े बहुत ज्यादा आ ही जाते हैं, लेकिन आप लोग देख सकते हो इसमें भी जो मेरे एफपीएस है वो 5 के आसपास टच हो रहे हैं। तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसमें काउंटर स्ट्राइक खेलो। और वैसे भी हमारी जो लिस्ट थी यहीं पर खत्म होती है, क्योंकि ये जो काउंटर स्ट्राइक 2 थी ये जैसे कि स्टार्टर टाइप की थी, कि ये वाली जो गेम है ये अभी हमारी सबसे ज्यादा लो लेवल की है। इससे ज्यादा हम GTA 5 चालू करते, फिर हॉगवर्ट्स लेगेसी, क्रू मोटरफेस्ट, ये सब इससे ज्यादा बहुत हैवी गेम है। अगर यही नहीं चली तो उन सबको चालू करने का कोई भी सेंस नहीं बनता। तो इस गेम को क्लोज करते हैं। और क्या यार, बाकी आप लोगों ने प्रोडक्टिविटी देख ही ली और गेमिंग के बारे में क्या ही कहना। ऐसा करते हैं, इस टेस्टिंग को यहीं पर एंड करते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए